Hello everyone. Today I am demonstrate of data structure, which is we can say next part of your syllabus. Basically, it is one of the very important topic for storing the data, organizing the data. Exactly, it is a very useful topic. Basically, it is a way of organizing the data, storing the data, and how it can be organized. Just see it. Data structure is a way of storing and organizing information in computer. So it is very important thing. We can say, so a data structure is a group of data that you have different data types. For example, like if you want to store any record, any file, any table, any tree, if you want to store anything like in this form, then data structure is useful. Now, very important thing where it is used. The structure, data structure application, basically it's a use internal structure when operating system is developing, or internal structure, system structure is developing, that time data structure is using. So it's a way of storing and organizing information. That is the most important thing, storing and organizing information. That is called data structure. Now come to the next point. Need of data structure. Exactly, different kinds of data structure are needed for different kinds of application. Some are highly specific used. Data structure basically used in every program or software. In every program or software, data structure is used because we are organizing and structure data. A specific data structure is actually depending on many algorithms and make useful to the management, huge amount of data. Now the thing is that in any program, every software, every intelligence procedure, every efficient algorithm, you know what is the meaning of algorithm? The meaning of algorithm is a step-by-step of a program. So what is the meaning of efficiency? The meaning of efficiency is to basically whenever any algorithm is developed, it is useful for time as well as space efficient. For example, if you are open any website, then if website is open very early, that means you can say that website is storing space is good, website development is good, and it's open in very, very short time. Same thing, if you are open any file, if that file is open in a very short time, that time you can say the file is opening and the space is available. So same thing, if you are developing any program, the program should be properly efficient, follow efficient algorithm. So this type of thing is used in data structure, algorithm as the key organizing factor in software design. So any software designing it, that time we can say it is organizing factor. Now, where data is structure is using? Now, important part. There are two types of data structure, basically primary and non-primitive, or primitive or non-primitive. Primitive means a very specific, like integer, character, float. Like Python, we have seen it, integer, float, complex, boolean, this type of data type, we have seen it. So same thing, available in non-primitive data structure, like linear and non-linear. This is primitive data structure, which is available in language like C, C++, Java, Python, Visual Basic. And non-primitive data structure is normally used in other than language, and we can implement this non-primitive data structure in any language. Like for example, if we want to create any program in data structure, we can implement it either Python or C or C++ or Java. We can implement it any way.
सो नॉन प्रिमिटिव डेटा स्ट्रक्चर इज लीनियर एंड नॉन लीनियर. लीनियर मीन्स सिक्वेंशियल, स्टेप स्टेप फॉरवर्ड, वन बाय वन, वन बाय वन, वन टू थ्री फोर, दिस टाइप ऑफ डेटा स्ट्रक्चर इज लीनियर. सो लीनियर डेटा स्ट्रक्चर इज थ्री टाइप, वन इज स्टेक, अनदर वन इज क्यू, एंड थर्ड वन इज लिंक्ड लिस्ट. एंड नॉन लीनियर मीन्स ट्री एंड ग्राफ. नाउ वॉट एवर मेंटेनिंग रिकॉर्ड दैट इज अ लीनियर, वॉट एवर मेंटेन इन नॉन लीनियर दैट इज इन द फॉर्म ऑफ ट्री स्ट्रक्चर, दैट इज अ ट्री स्ट्रक्चर वी कैन से, दैट इज नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर एंड दैट इज लीनियर डेटा स्ट्रक्चर. सो दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. सो ट्री एंड ग्राफ आर नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर, दिस इज नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर एंड दिस इज लीनियर डेटा स्ट्रक्चर. वी हैव ऑल थिंग्स बट स्टेक क्यू एंड लिंक्ड लिस्ट आर बेसिकली सम ऑफ द डेटा स्ट्रक्चर विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. नाउ सी इट, इफ यू सी हियर लीनियर डेटा स्ट्रक्चर, दीज आर सिंगल लेवल डेटा स्ट्रक्चर हैविंग देयर एलिमेंट इन ए सीक्वेंस, अरे क्यू स्टेक क्यू लिंक्ड लिस्ट. नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर दीज आर मल्टी डेटा स्ट्रक्चर ट्री एंड ग्राफ. सो डेटा स्ट्रक्चर ऑल्सो क्लासिफाइड इन टू अप्रोचेस लाइक स्टेटिक डेटा स्ट्रक्चर. स्टेटिक डेटा स्ट्रक्चर मीन्स सिमिलर टाइप ऑफ एक्टिविटी वी कैन परफॉर्म इट लाइक फिक्सड स्पेस अलोकेटेड एंड परफॉर्म इट. जस्ट सी दीज स्ट्रक्चर डेटा स्ट्रक्चर आर दोज विद साइज स्ट्रक्चर एंड एसोसिएट मेमोरी लोकेशन आर फिक्सड एट कंपाइल टाइम, फॉर एग्जाम्पल अरे. सो एवरी डेटा स्ट्रक्चर आइदर यू आर यूजिंग अरे और एनी अदर थिंग you have to implement it any data structure through array, linear data structure, and dynamic data structure are those structure which can be shrinked or expand as per our requirement. मतलब हम बढ़ा सकते हैं घटा सकते हैं, we can explore it or we can implement it, we can increase it, we can decrease it, just like linked list. Linked list how it perform, for example one list is there, list have two part, that is called data part and that is called address part. So when you click it again, data and address. So whatever address is there, it will store here. So here data, address, data, address. This is called linked list. We will see next page also. So a static data structure always fixed. We can always implement through array. And we have already seen array in previous class, like NumPy we have developed it. That is a similar type of element we can store it, or we can say homogeneous type of element we can store it. That is called dynamic static data structure. And dynamic data structure always used with through pointer or any other thing we can implement it. But pointer we have not seen it, so we just imagine it ki whatever memory is required we can explore it, and whatever memory is not required we can delete it. So that is dynamic data structure, and dynamic data structure always implemented runtime. The value you have to perform it at runtime. Now next is common data structure, arrays. It refers the name of the list of element in specific order. Typically all element are the same. For example, if you are storing five element, if you want to store five element, so you don't take it five different variable. Instead of five different variable, you have take it five this type of array. Like size. So first variable be x0. Second variable is x1. Third variable is x2, and array always maintain with fourth variable is x3, and last variable is x4. So five variable store it. It allocates continuous memory location. Continuous means, for example, if memory storage is 1020, next is 1024, next is 1026, next is 1028, next is 103. That is memory, and value will be 4,
एट नाइन इलेवन एंड 32। दिस आर वैल्यूज, दिस इज कॉल्ड डेटा, दिस इज कॉल्ड एड्रेस, एड्रेस इज कंटिन्यूस। सो व्हाट डज इट मीन? इट्स अ अरे इज अ सिमिलर टाइप ऑफ एलिमेंट, होमोजीनियस टाइप ऑफ एलिमेंट। द मीनिंग इज इट विल बी स्टोर कंटिन्यूस मेमोरी एलोकेशन। मतलब अगर आपको उनको समझना है कि क्लास में, ये क्लास में आपको कंटिन्यूस मेमोरी एलोकेट करना, मतलब कंटिन्यूस आपको सिटिंग देना एक से रोल नंबर 5 तक, तो आपको पहली बेंच पे फर्स्ट, सेकंड पे सेकंड, थर्ड पे थर्ड, फोर्थ पे फोर्थ, फिफ्थ पे फिफ्थ, कंटिन्यूस मेमोरी एलोकेशन। मतलब अगर मान लो एक 20 स्टूडेंट की क्लास है, तो आपको 5 स्टूडेंट को बिठाना है, तो आप सीरियल वाइज बैठाएंगे 1, 2, 3, 4, 5। ऐसा नहीं बिठाएंगे कि एक को यहाँ बिठा दिया, एक को आगे बिठा दिया। सो दैट इज द मीनिंग ऑफ कंटिन्यूस मेमोरी लोकेशन, दैट इज द मेन थिंग यूजिंग अरे। अब आगे हम देखें, ये अरे है, फर्स्ट इज अरे, एलिमेंट आर एक्सेस यूजिंग इंडेक्स नंबर। इंडेक्स नंबर मतलब अभी मैंने आपको बताया था कि फर्स्ट वैल्यू जो एक्सेस होगी एक्स जीरो, सेकंड वैल्यू जो होगी एक्सेस वो X1 होगी, ये वेरिएबल के नाम हो गए। थर्ड वेरिएबल X2, इसको हम वापस डिफाइन करते हैं 2, तो X0 की वैल्यू 2। 3, तो X1 की वैल्यू 3। 5, तो X2 की वैल्यू 5। वी आर एज्यूमिंग इट कि हमने तीन वैल्यू ली, थ्री, ऑल थ्री वैल्यूज स्टोर इन ए सिक्वेंशियल फिक्स्ड मेमोरी लोकेशन। फिक्स मेमोरी लोकेशन में ली और हमने इसको स्टोर करा, तो दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। अब नेक्स्ट आपकी ये बात, ये अरे में ले ली हमने, ठीक है, सेम थिंग वी हैव इंप्लीमेंटेड इन अरे। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग है स्टेक। स्टेक इज ऑल्सो, इट इज इंप्लीमेंटेड इन द फॉर्म ऑफ अरे बेस्ड ऑन लीफो, लास्ट इन फर्स्ट आउट, वेयर इंसर्शन एंड डिलीशन ऑफ वन एंड टेक प्लेस एट द एंड कॉल्ड टॉप ऑफ द स्टेक। अब इसका मीनिंग क्या है पहले हम समझते हैं। सब फॉर एग्जाम्पल ये हमने लिया एंड वी हैव पुट इट थ्री वैल्यूज। पहले हमने वैल्यू ली 2, थ्री साइज है, ये टोटल हमारी थ्री साइज है। थ्री साइज मतलब थ्री वैल्यू, वी कैन पुट इट फर्स्ट वैल्यू, सेकंड वैल्यू, थर्ड वैल्यू। अब हमने क्या करा, फर्स्ट वैल्यू हमने 2 असाइन कर दी, तो जैसे 2 असाइन करी दैट मीन्स ये स्टेक है, वैल्यू यहीं से इंसर्ट होगी एंड वैल्यू ऑल्सो डिलीट फ्रॉम दिस प्लेस। वैल्यू स्टोर फ्रॉम दिस प्लेस, इंसर्ट फ्रॉम दिस प्लेस, डिलीट फ्रॉम दिस प्लेस, दैट मीन्स दिस इज द प्लेस वेयर यू कैन इंसर्ट एंड डिलीट एट द सेम प्लेस। सेम प्लेस से हम डिलीट या इंसर्ट करेंगे। अब फर्स्ट वैल्यू यहां हो गई, तो ये टॉप की वैल्यू भी यही हो गई, ये टॉप हो गया, टॉप इज असाइन फर्स्ट। अब मान लो सेकंड वैल्यू आपने फिर दी 3 और 2, तो आप जो टॉप की वैल्यू है वो यहां असाइन हो गई। दैट इज द मीनिंग ऑफ स्टेक। सेम थिंग यहां पर है, हम इसको एग्जांपल लेते हैं। हियर 4 एलिमेंट्स की वैल्यू थी, 10 इंसर्ट करा फर्स्ट, 20, पहले हमने 10 इंसर्ट करा था, देन 20, देन 30 एंड देन 40। तो टॉप, टॉप ऑलवेज पॉइंट वेन एवर लास्ट एलिमेंट इंसर्टेड। टॉप हमेशा उस पॉइंट पे पॉइंट करेगा जब आपने लास्ट वैल्यू जो भी इंसर्ट करी। अब आपने इंसर्ट करी तो अब आपको पहले निकालना है, तो पहले आपका 40 विल बी डिलीटेड, देन 30 विल बी डिलीटेड, देन 20 विल बी डिलीटेड एंड 10 विल बी डिलीटेड। इसको हम एक बार और समझते हैं, वन मोर टाइम आई एम एक्सप्लेनिंग इट। सपोज करो आपकी पहले आपने 10 वैल्यू इंसर्ट करी, तो टॉप आपका यहां हो गया टॉप। अब सेकंड में आपने 10 एंड 20 बोथ वैल्यू इंसर्ट करी, तो 20 और 10, नाउ योर टॉप इज असाइनिंग हियर, है ना। अब आपने इंसर्ट भी यहीं से करा, डिलीट भी यहीं से करा। अब सपोज करो यू आर डिलीटिंग 20, तो फर्स्ट 20 विल बी डिलीट, तो 20 डिलीट हो जाएगा, तो वापस क्या हो जाएगा, द सेम थिंग, 10 विल बी हियर एंड टॉप इज हियर। मीनिंग क्या है? मीनिंग इज वेरी सिंपल। स्टेक मीन्स एक ही प्लेस से इंसर्ट करना, एक ही प्लेस से आउट करना। अब मैं आपको एक प्रैक्टिकल, वन मोर प्रैक्टिकल एग्जाम्पल आई एम गिविंग इट।
इसको मैं अभी 2 मिनट के लिए हाइड करता हूं, जस्ट सी दिस एग्जाम्पल। स्टेक नॉर्मली पार्टीज, इन पार्टीज वी हैव सीन इट, तो जो फर्स्ट प्लेट होती है, द फर्स्ट प्लेट दैट विल बी सेट फर्स्ट, सेकंड प्लेट, थर्ड प्लेट, फोर्थ प्लेट, फिफ्थ प्लेट, सिक्स्थ प्लेट। अब वेन एवर एनी पर्सन पिक एनी प्लेट, सो इट विल बी पिक्ड फ्रॉम टॉप, तो इसको टॉप बोला। तो आप देखो कि वैल्यू इंसर्ट भी यहीं से हो रही है एंड रिमूव ऑल्सो ही है। प्लेट पहले जो डली वो आखिरी में निकली, और आखिरी में जो डली वो पहले निकली। The plate which first set it, it will be removed from last, and whatever plate will be, the plate is assigned last, it will be removed first. That's why it is called FIFO or LIFO. इसीलिए इसको बोला first in last out या last in first out. That is the most important. Same thing book. जो first book set है, that is first, second, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, tenth. अब जो लास्ट बुक रखी वो पहले रिमूव होगी और फर्स्ट वाली बुक लास्ट में रिमूव होगी। सेम थिंग टॉयज, आप टॉयज जमाते हैं, जैसे ये फाइव का, तो 1 2 3 4 5, तो लास्ट में जो फाइव फिफ्थ है इट विल रिमूव फर्स्ट एंड फर्स्ट विल बी रिमूव लास्ट। तो आप उसको देखोगे तो यही आप देखोगे कि ये उसका प्रोसीजर, इन विच स्टेक इज द थिंग विच एलिमेंट विल बी इंसर्टेड लास्ट ऑन फर्स्ट and delete that first from stack, as item can be added or removed only top from the top, ek hi place se remove the last item to be added or stack in the first item will remove, jo baat maine boli, either we can set it FIFO or we can set it LIFO. I hope you understood the thing properly. This stack ka ye stack operation maine bataya hai, to 40 will be removed top, और फिर 40 के बाद फिर क्या 30 रमो ग्रुप करना, तो 30 will पे असाइन हो जाएगा कर्सर, फिर 20 पे हो जाएगा, फिर 10 पे हो जाएगा। मीनिंग इज वेरी सिंपल, वेन एवर एलिमेंट इज एडेड इट विल बी एडेड फ्रॉम हियर, वेन एवर एलिमेंट इज डिलीटेड इट विल बी डिलीटेड फ्रॉम हियर। ये दो चीजें आपके स्टेक के उसमें क्लियर हो गई। आई होप यू अंडरस्टूड द प्रॉपर थिंग। देन नेक्स्ट इज क्यू। अब क्यू बताने के पहले मैं आपको थोड़ा सा अगेन ब्रीफ कर दूं कि डेटा स्ट्रक्चर, व्हेन वी आर यूजिंग डेटा स्ट्रक्चर की हमने एप्लीकेशन भी देखी, बट फर्स्ट वी जस्ट फाइंड आउट कि व्हाट आर द ऑपरेशन परफॉर्मिंग इन डेटा स्ट्रक्चर, कौन कौन से ऑपरेशन हम परफॉर्म कर सकते हैं, है ना। तो वी हैव परफॉर्मड 6 ऑपरेशन, इंसर्ट कहीं भी इंसर्ट कर सकते हो आप, डिलीशन, सर्चिंग, ट्रेवर्सिंग, सॉर्टिंग एंड मर्जिंग। इंसर्ट मीन्स एलिमेंट इंसर्ट करना, जैसे अभी हमने देखा स्टेक में एलिमेंट यहाँ से इंसर्ट हो गया। डिलीशन, एलिमेंट यहीं से डिलीट होना, जस्ट सी इट एलिमेंट इज डिलीटेड फ्रॉम, जब एलिमेंट इंसर्ट होता तो उस टर्मिनोलॉजी को बोला जाता पुश स्टेक में, और जब एलिमेंट डिलीट होता उस टर्मिनोलॉजी को बोला जाता पॉप उस स्टेक में। तो दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, एंड दिस 6 ऑपरेशन विल बी एप्लीकेबल फॉर ऑल एप्लीकेशन इन डेटा स्ट्रक्चर। ये जो 6 ऑपरेशन है ये हर डेटा स्ट्रक्चर की एप्लीकेशन में फॉलो होते हैं। I hope the concept is clear. So insertion, deletion, searching. Suppose आपको किसी element को search करना हो third position, तो it will search it. Traversing मतलब display, एक-एक element को display करना, retrieve करना या fetch करना. Suppose अभी आपने just see previous one की 10, 20, 30, 40 है. If you want to see it, how many elements are there? You can just retrieve all the elements. You can retrieve all the elements. ये जो सारे element है, you can retrieve it. That means आपके एलिमेंट कौन कौन से हैं, 40, 30, 20 एंड 10. सो दैट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट। ठीक है, अब ट्रेवर्सिंग हो गया। सॉर्टिंग का मतलब है अरेंज करना, उसको सॉर्ट करना, आइदर असेंडिंग और डिसेंडिंग। सॉर्टिंग का मतलब होता है अरेंजमेंट ऑफ नंबर फ्रॉम स्मॉलेस्ट टू हायर। जब स्मॉलेस्ट टू हायर की बात करते हैं नंबर की, दैट इज असेंडिंग ऑर्डर। Highest to smaller, that means descending order, है ना? Descending order में आप करते हैं। तो ये एक important चीज़, एक important factor है। ठीक है? अब next है
आपका सॉर्टिंग हो गया। मर्जिंग, मर्जिंग का मतलब होता है दो लिस्ट, सपोज करो टू लिस्ट इज देयर, दिस वन एंड दिस वन, तो इन दोनों को मर्ज करना, फर्स्ट लिस्ट एंड सेकंड लिस्ट मर्ज करना। सपोज फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट लिस्ट में 1 2 3 है, सेकंड लिस्ट में 5 6 7, तो वी कैन मर्ज इट 1 2 3 4 5 6 7, सो दैट इज द मीनिंग ऑफ मर्जिंग। फिर स्टैक के वापस इसमें ऑपरेशन बताए हैं, स्टैक मैंने आपको क्लियर करा है, स्टैक क्यू लिंक लिस्ट। तो अभी स्टैक को मैंने वापस बताया, अब ये स्टैक चीजें आ रही है, लीफो पे काम करता है या फिलो पे, जो जहां से वैल्यू इंसर्ट होती है दैट इज कॉल्ड टॉप। अभी आई हैव जस्ट एक्सप्लेन इट। फिर हम ये 10 20 30 40 हमने लिया, स्टैक ऑफ कॉइंस, प्लेट, फाइल ऑफ बुक्स, फाइल ऑफ क्लॉथ्स इन अलमीरा, मल्टी चेयर्स इन वर्टिकल फाइल, ये सारी चीजें समझा दी। नाउ इंपॉर्टेंट थिंग, वेन एवर यू आर इंसर्टिंग एनी एलिमेंट दैट इज कॉल्ड पुश ऑफ पुश, जब आप एलिमेंट इंसर्ट करते हो दैट प्रोसेस इज कॉल्ड पुश। व्हेन यू आर डिलीटिंग एलिमेंट दैट टाइम यू कैन यूज इट पॉप, एंड आइदर यू कैन पुश इट और पॉप इट। जब भी आप पुश करो या पॉप करो, दोनों केसेस में आपका जो पोजिशन है वो टॉप हमेशा फ्रंट पे ही रहेगा। वेन एवर एलिमेंट इज डिलीटेड इट विल हियर, तो बाकी सब आपके शिफ्ट हो जाएंगे और टॉप आगे शिफ्ट हो जाएगा। आई होप यू अंडरस्टूड द कंसेप्ट ऑफ स्टैक। अब इसमें एक और बात इंपॉर्टेंट, ये आप देखेंगे पुश ऑपरेशन, सी बी ए, ये पुश करा तो डी, अब टॉप यहाँ आ गया, पहले टॉप यहाँ पे था अब टॉप यहाँ आ गया। सपोज अगर एलिमेंट डिलीट होता पॉप होता है, तो फिर उस केस में आपका डी अट जाएगा और टॉप आपका सी पे लोकेट होगा। पॉप ऑपरेशन, वी ट्राई टू रिमूव एलिमेंट फ्रॉम स्टैक, देन ऑपरेशन इज कॉल्ड पॉप। तो पॉप ऑपरेशन ये टॉप 15 है, 15 विल बी रिमूव। अब एलिमेंट आपने पॉप करा तो 12 आया, फिर 12 रिमूव करा तो 10 आया, 10 रिमूव करा तो 5 आया, 5 रिमूव करा तो 10। तो ये टर्मिनोलॉजीज थी। वेन एवर यू आर इम्पोर्टिंग एनी इंसर्टिंग एनी एलिमेंट दैट टाइम इट प्रोसेस इज कॉल्ड पुश, वेन एवर यू आर डिलीटिंग एनी एलिमेंट दैट टाइम इज प्रोसेस इज कॉल्ड पॉप। क्लियर? अब इसमें क्या होता है, देर आर थ्री थिंग्स परफॉर्मिंग, तीनों तीन चीजें परफॉर्म होती है। पहला पुश इंसर्ट का एक आपका एल्गोरिथम डेवलप होगा, वन एल्गोरिथम इज डेवलप फॉर पुश, वन एल्गोरिथम इज डेवलप फॉर पॉप एलिमेंट हटाने के लिए, एंड अनदर एल्गोरिथम डेवलप फॉर आपका ट्रेवर्स, ट्रेवर्स या डिस्प्ले। तो फर्स्ट इज यू जस्ट थिंक इट कि वेन एवर वी आर पुशिंग, एक सिंपल हम एल्गोरिथम डेवलप कर रहे हैं पुश का, आई एम जस्ट एक्सप्लेनिंग द एल्गोरिथम ऑफ पुश। सपोज आपने वन वैल्यू इंसर्ट करी तो 10, तो टॉप की इनिशियल वैल्यू ऑफ टॉप इक्वल्स टू -1। जैसे ही आपने 10 इंसर्ट करा, टॉप यहाँ पे हो गया, मतलब टॉप की वैल्यू आपने इंक्रीज कर दी, और टॉप की वैल्यू आपकी क्या हो गई, टॉप टॉप जीरो पोजीशन पे क्या वैल्यू हो गई, 10। ये 10 इज द वैल्यू, तो टॉप आपका यहाँ आ गया, है ना। अब नॉर्मली तीन की वैल्यू सपोज करो, वो तीनों एलिमेंट आपने इंसर्ट कर दिए, सपोज यू हैव इंसर्टेड ऑल थ्री एलिमेंट्स, 30 20 और 10। अब इस केस में टॉप आपका यहाँ है, तो अब कोई एलिमेंट अगर हम इंसर्ट करने की कोशिश करें तो कैन बी इंसर्टेड दिस एलिमेंट, बिकॉज द साइज इज 3 एंड ऑल थ्री एलिमेंट्स फिल्ड अप, तीनों एलिमेंट फिल अप हो गए, तो कैन यू इंसर्ट इट, नो इंसर्टिंग इज नॉट पॉसिबल। तो आप जब आप इंसर्ट करेंगे तो आपको एक कंडीशन ये चेक करना पड़ेगी, ये लिखा है इफ टॉप इक्वल्स टू मैक्स -1, मैक्स मीन्स जो भी मैक्सिमम वैल्यू है उसकी, उसमें से एक -1, वो मैक्स -1 क्यों करा, बिकॉज इट इज अ जीरो पोजिशन, इट इज वन पोजिशन एंड इट इज टू पोजिशन। सपोज मैं कह रहा हूं द मैक्सिमम साइज इज 3, तो 3 -1 मतलब टू पोजिशन तक इंक्रीज होगा, सो टॉप इक्वल्स टू मैक्स -1 मतलब 2, अगर इसका है तो स्टेक फुल हो जाएगा। ए वेरी सिंपल थिंग इज देयर, अगर ए केस हम कंसिडर करते हैं तो टॉप वैल्यू इज 2, दैट टाइम स्टेक इज फुल, तो स्टेक फुल हो जाएगा, अदरवाइज गो टू स्टेप 2।
अब अगर नहीं होगा तो फिर आप क्या करेंगे, जैसे अभी यहाँ पे 10 है, अब 10 टॉप यहाँ पे हो गया, तो अब टॉप की वैल्यू क्या हो गई 1, तो टॉप जैसे ही वैल्यू इंक्रीज हुई तो टॉप विल बी इंक्रीज, टॉप की वैल्यू इंक्रीज हो गई। तो मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा। अब ये दोनों केस में आप जब इंसर्ट करेंगे तो टॉप की वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी, जो भी आप इंक्रीज करोगे आइटम, आइटम मतलब ये 20, आइटम मतलब क्या 10, तो वो डेटा टॉप पे वैल्यू आ जाएगी उसकी, मतलब डेटा जीरो पोजीशन पे आपकी 10 है, डेटा वन पोजीशन पे, डेटा जीरो पोजीशन पे आपकी हाँ 20 है, डेटा वन पोजीशन पे आपकी 10, ये जीरो पोजीशन ये वन पोजीशन। आई होप द कंसेप्ट शुड बी क्लियर। और डेटा टॉप इक्वल्स टू ये आपका एल्गोरिथम है। इस एल्गोरिथम में हमने करा क्या है, पहले हमने ये चेक करा कि मैक्सिमम पे तो नहीं गई, अगर तीनों वैल्यू आ जाती तो मैक्सिमम हो जाएगा, तीनों वैल्यू नहीं आती तो मैक्सिमम नहीं, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। नाउ डिलीट इट बिफोर रिमूविंग ए डेटा फ्रॉम स्टैक, इट इज नेसेसरी टू चेक द डेटा इज एम्प्टी और नॉट। अब सही बात है, हम एक फिगर बनाते हैं और चेक करते हैं कि हमको एलिमेंट डिलीट कर दें। सपोज दिस इज द लिस्ट, दिस इज फर्स्ट सिचुएशन। अब फर्स्ट सिचुएशन में देर इज नो एलिमेंट हियर, कोई एलिमेंट नहीं है, देर इज नो एलिमेंट। तो अगर एलिमेंट नहीं है तो कैन बी डिलीट इट, नो डिलीट इज नॉट पॉसिबल। तो हमको एक केस कंसिडर करना पड़ेगा, स्टार्ट टॉप इक्वल्स टू माइनस वन हो, क्योंकि जब एलिमेंट नहीं है, व्हेनेवर एलिमेंट इज नॉट देयर दैट टाइम वी कैन से दैट द वैल्यू ऑफ टॉप इज माइनस वन। माइनस वन है तो गो टू स्टेप थ्री, गो टू स्टेप थ्री मतलब स्टैक इज एम्प्टी। आप डायरेक्ट भी लिख सकते हो स्टैक इज एम्प्टी एंड गो टू स्टेप सेवन, सेवन मतलब स्टॉप। तो हमको एक केस ये कंसिडर करना पड़ेगा कि अगर आप एलिमेंट स्टैक में हटा रहे हैं तो फर्स्ट वील चेक इट कि वेदर the stack is empty or not, because it is empty that time we cannot remove any element, हम कोई भी element को remove नहीं कर सकते हैं। then अब मान लो 20 और 10, तो top की value अभी क्या है, टॉप की वैल्यू वन पोजीशन पे 20 है। नाउ आई वांट टू रिमूव इट, तो प्रिंट द टॉप, हमको अब रिमूव करना है तो प्रिंट द टॉप एलिमेंट, ये टॉप मतलब ये डिलीट हो गया, तो टॉप डिलीट हो गया, तो अब वैल्यू टॉप की क्या हो जाएगी, अभी वन है तो अब जीरो हो जाएगी, यहाँ पे टॉप 10 और टॉप इसको पॉइंट करेगा, तो डिक्रीमेंट बाय वन, टॉप डिक्रीमेंट बाय वन, अभी टॉप की वैल्यू वन थी, अब टॉप की वैल्यू क्या हो गई जीरो, टॉप जीरो पोजीशन पे वैल्यू 10 है। तो मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा, और टॉप की वैल्यू 1 है तो वो तो बता ही दिया। तो दो चीजें हैं डिलीशन के केस में, इफ स्टैक इज एम्प्टी, स्टैक एम्प्टी है तो आप यू कैन नॉट डिलीट इट, बट स्टैक इज नॉट एम्प्टी दैट टाइम यू कैन डिलीट द वैल्यू। नाउ नेक्स्ट इज डिस्प्ले, तीन ऑपरेशन है पुश पॉप एंड डिस्प्ले। डिस्प्ले में सिंपल हमको ये देखना है कि ट्रेवर्सिंग इज द मीनिंग ऑफ ट्रेवर्सिंग इज डिस्प्ले, तो टॉप की वैल्यू माइनस वन है तो गो टू स्टेप थ्री मतलब स्टैक एम्प्टी है ना, एंड अब ये स्टैक का ये रहा प्रोग्राम, दिस प्रोग्राम एम्प्टी स्टैक तो चेक कर लिया, पुश भी हो गया पॉप भी हो गया। अभी एक प्रोग्राम लिया हमने सी के अकॉर्डिंग, ये प्रोग्राम सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अकॉर्डिंग ये प्रोग्राम बनाया, तो वाई पुश करना पॉप करना शो करना, दिस इज कॉल्ड ट्रेवर्सिंग और एग्जिट। चॉइस वन है तो पुश
प्रोग्राम करा, चॉइस टू है तो पॉप प्रोग्राम को करा, अंडर फ्लो स्टैक एम्प्टी अदरवाइज स्टैक 3। तो एक सिंपल प्रोग्राम है, इसको हम पुश पॉप से समझने की कोशिश करते हैं। तो इसको हम मैंने प्रोग्रामिंग के फॉर्म में लिया है, आई हैव टाइप्ड इट दैट प्रोग्राम, इसको मैंने प्रोग्राम टाइप करा हुआ है। ये दिस प्रोग्राम आई हैव टाइप्ड इट, ये सो साइज का लिया है, स्टैक पुश एक प्रोग्राम फंक्शन बनाया। यू जस्ट अंडरस्टैंड द कंसेप्ट, आप कोडिंग समझने की कोशिश मत करना, यू जस्ट अंडरस्टैंड द कंसेप्ट ऑफ स्टैक। ये सी एल आर एस सी आर टॉप की वैल्यू -1 है। अब आपको कितनी साइज एंटर करना, हमने बोला 3, तो 3 का स्टैक हो जाएगा, 3 में आप वैल्यूज डालो, पुश करना, पुश में क्या करना, ये पुश मतलब इंसर्ट करना वैल्यू, पॉप करना है, एक डिस्प्ले करना है और एग्जिट। अब इस प्रोग्राम को हम जब देखते हैं, जब तक कि पुश करेंगे तो हम क्या होगा, वैल्यू टॉप की वैल्यू इंक्रीज होगी और जो वैल्यू आएगी वो टॉप पे आएगी, पॉप करेंगे तो वैल्यू डिलीट होगी और डिस्प्ले करेंगे तो वैल्यू डिस्प्ले होगी। आई एम जस्ट रनिंग दैट प्रोग्राम, मैं इस प्रोग्राम को रन कर रहा हूँ सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड प्रॉपरली। इसको पहले मैं एग्जिट करके स्क्रीन क्लियर करता हूँ, आई विल क्लियर द स्क्रीन, आई क्लियर द स्क्रीन, उसमें क्या क्लियर हो जाएगा। यस नाउ जस्ट सी इट, एंटर द साइज ऑफ स्टैक, आई एम जस्ट पुटिंग इट 3, 3 की साइज है, यू कैन इंसर्ट 3 वैल्यूज, पुश पॉप एंड डिस्प्ले एंड एग्जिट। अब मैं पुश कर रहा हूँ, पुश मीन्स इंसर्टिंग द वैल्यू। अब वो वैल्यू चॉइस करी हमने, वैल्यू इंसर्ट करी 34, नाउ इंसर्ट 3 डिस्प्ले, डिस्प्ले मतलब ट्रेवर्सिंग 3, इट विल डिस्प्ले द एलिमेंट इज 34, ये 34 एलिमेंट आप दिख रहा है, नाउ प्रेस नेक्स्ट चॉइस। अब वापस सेकंड में क्या करना, अगेन आई एम पुशिंग इट, मैं फिर पुश कर रहा हूँ, तो 1, 56, अगेन आई एम पुशिंग इट 56, नाउ 56 इज पुश्ड। अब सेकंड थिंग, नाउ आई एम जस्ट डिस्प्लेइंग द वैल्यू, सो आई एम पुटिंग इट 3, द वैल्यू विल बी 56 एंड 34, आप देखो जस्ट सी इट, 56 एंड 34, इट विल प्रिंट इट। नाउ आई एम पॉपिंग इट, डिलीटिंग द एलिमेंट, तो फर्स्ट एलिमेंट विल बी डिलीटेड 56, तो सेकंड एलिमेंट पॉप एलिमेंट इज डिस्प्ले, नाउ जस्ट सी इट द डिस्प्ले। अब मैं 3 पे डिस्प्ले करता हूँ, अगेन 34 इज रिमेनिंग, 56 इज रिमूव, मैं फिर रिमूव करता हूँ, फिर रिमूव करेंगे तो हमने बोला 2 एलिमेंट विल पॉप। अब 3 से फिर डिस्प्ले करता हूँ, स्टैक इज एम्प्टी। अब स्टैक फुल की भी एक कंडीशन हम देख लें, 123, 145, 167, वो एंटर योर चॉइस 167। अब हम एलिमेंट वापस 1 इंसर्ट करेंगे तो एलिमेंट विल नॉट इंसर्ट, इज स्टैक इज फुल बिकॉज वी हैव एंटर 3 वैल्यू, 3 वैल्यू हमने कर दिया, स्टैक इज ओवर फुल। अब अगर हम उसको डिस्प्ले करेंगे तो इट विल डिस्प्ले ऑल 3 वैल्यूज, तो दैट इज द मीनिंग ऑफ स्टैक, कि आप वैल्यूज इंसर्ट करने या डिलीट। अगेन मैं अगर उसको 2 करता हूँ तो एलिमेंट डिलीट हो जाएगा 64, वॉट एवर वैल्यू इज ऑन टॉप इट विल डिलीट इट। यू कैन नॉट अंडर, यू डोंट अंडरस्टैंड द अंडरस्टैंड द कोडिंग पार्ट, यू जस्ट अंडरस्टैंड द कंसेप्चुअल पार्ट, तो यू जस्ट सी इट, है ना। आई होप यू हैव क्लियर द कंसेप्ट एंड क्लियर द मीनिंग, इसका मीनिंग भी आपको क्लियर हो गया होगा और स्टैक का मीनिंग भी आपको क्लियर हो गया होगा। नाउ स्टैक का मीनिंग क्लियर होने के बाद एप्लीकेशन ऑफ स्टैक, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, वेरी नाइस एप्लीकेशंस, ये सारी जितनी एप्लीकेशन है ये दे ऑल एप्लीकेशन यूज इन, मैंने आपको बताया ऑपरेटिंग सिस्टम में यूज होती है, आपके रेगुलर अपडेशन में यूज होती है, सिस्टम प्रोग्रामिंग में यूज होती है। जैसे एक एक और एप्लीकेशन स्टैक इज लीफो स्ट्रक्चर, लीफो मतलब फिलो, इज यूजफुल डेटा स्ट्रक्चर फॉर एप्लीकेशन इन विच इंफॉर्मेशन मस्ट बी स्टोर एंड डेटा रिट्राइव इन रिवर्स ऑर्डर। मतलब 1 2 3 आपने करा तो 3 2 1, ठीक है। स्टैक आर यूज्ड बाय ऑपरेटिंग सिस्टम, मैंने अभी आपको बताया जस्ट,
Stack are used by operating system, application software as well as compiler. Stack कहाँ कहाँ use होता है stack के application? Operating system में, application software में, compiler. और other applications, processing of method, matching parentheses, polish string, postfix notation. अब postfix notation मतलब जैसे आपने लिया x, x, y plus, तो ये postfix notation. A, B प्लस, ये पोस्टफिक्स नोटेशन है ना. मैचिंग पैरेंथेसिस मतलब आपका ब्रैकेट लिया, ये दो ब्रैकेट से आपने कोई वैल्यू सॉल्व करी तो सेकंड ये ब्रैकेट और ये ब्रैकेट मिलेगा, दैट इज मैचिंग पैरेंथेसिस. पॉलिश स्ट्रिंग फॉर अर्थमेटिक एक्सप्रेशन. अब पॉलिश स्ट्रिंग मतलब आपने ए प्लस बी लिखा, बी प्लस ए लिखा, तो उसमें ऑपरेटर आपका प्रेसिडेंस देखेंगे कि किस ऑपरेटर की प्रायोरिटी ज्यादा है, उसके अकॉर्डिंग काम करें. तो ये एप्लीकेशन इनफिक्स टू पोस्टफिक्स कन्वर्जन. जैसे सपोज करो आपकी x और y, x प्लस y, x प्लस y, दैट इज कॉल्ड इनफिक्स एक्सप्रेशन. और इसको पोस्टफिक्स में करेंगे तो x y प्लस पोस्टफिक्स एक्सप्रेशन. दिस इज वन ऑफ द अनदर एप्लीकेशन. तो मैं रिपीट कर रहा हूं एप्लीकेशंस को, प्रोसेसिंग ऑफ मेथड, कॉल, मैच पैरेंथेसिस, पॉलिश स्ट्रिंग और अर्थमेटिक एक्सप्रेशन. अर्थमेटिक एक्सप्रेशन में ये सब ऑपरेटर है, अगर ये ऑपरेटर पहले आते तो इनकी हाईएस्ट प्रायोरिटी है. पावर की हाईएस्ट प्रायोरिटी है, मल्टीप्लाई एंड डिवाइड सेकंड प्रायोरिटी, प्लस माइनस लास्ट, वो लॉजिकल उसके बाद है. फिर ये पोस्टफिक्स टू इनफिक्स टू पोस्टफिक्स कन्वर्जन, ये इनफिक्स नोटेशन दिया है, ए प्लस ए इंटू बी प्लस सी डिवाइड बाय सी डी, ये प्रीफिक्स नोटेशन है. इनफिक्स नोटेशन में ऑपरेटर बीच में आता है, ऑपरेटर इज इन बिटवीन और ऑपरेंड आगे पीछे. और प्रीफिक्स नोटेशन में पहले ऑपरेटर है देन ऑपरेंड, और पोस्टफिक्स नोटेशन में पहले ऑपरेंड है फिर ऑपरेटर. इनफिक्स नोटेशन मिडिल में ऑपरेटर, प्रीफिक्स नोटेशन पहले ऑपरेटर और पोस्टफिक्स नोटेशन बाद में ऑपरेटर. Now stack is complete. I hope you understood the concept of stack, because again it is different or difficult topic. I hope the concept is clear. Thank you very much.